1 साल पहले मैंने एक कॉस्माइक बाइट के कीबोर्ड खरीदा था और आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ ये कीबोर्ड सिर्फ अच्छा देखने में है, क्या 1 साल बाद भी ये ठीक से काम करेगा, क्या इस पर आसानी से भरोसा किया जा सकता है। तो आप भी एक कीबोर्ड बाय करना चाहते हैं, वो भी अच्छे, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखो क्योंकि मैं पूरे 1 साल का एक्सपीरियंस देने वाला हूँ इस कीबोर्ड के ऊपर। तो चलो शुरू करते हैं। जब मैं पहली बार इस कीबोर्ड को देखा तो इस कीबोर्ड का बेसिंग और बिल्ड क्वालिटी ने मुझे इम्प्रेस किया। एलईडी लाइट्स और कस्टमाइजेबल कीज इसे परफेक्ट गेमिंग कीबोर्ड बनाता है, लेकिन क्या ये परफॉर्मेंस में भी उतना ही अच्छा है, वीडियो में जानेंगे। अब बात करते हैं इसकी प्रॉब्लम्स की जो मैंने पिछले 1 साल में फेस किया। इस कीबोर्ड की बाय करने कुछ ही महीने बाद इस कीबोर्ड की कुछ कीज है थोड़ा बहुत काम करता था, लेकिन धीरे धीरे वो भी काम करना टोटली बंद कर दिया। तब मेरा टेंशन बढ़ गया था, लेकिन मैंने इन स्विच को निकाला और क्लीन करके फिर से लगा दिया। और आपको पता ही होगा कि मैकेनिकल कीबोर्ड्स की स्विचेस को आप कहीं भी कभी भी अपने हिसाब से कस्टमाइजेबल कर सकते हैं। सेम प्रोसेस मैंने भी किया और स्विच की प्रॉब्लम्स खत्म। क्या होता है कि कीबोर्ड्स में धूल मिट्टी जम जाता है, इसलिए स्विच में प्रॉब्लम्स आते हैं और मैंने इस कीबोर्ड को बहुत दिनों से क्लीन नहीं किया। आप देख ही सकते हैं कि यहाँ बहुत धूल मिट्टी जमा हुआ है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो अभी भी कीबोर्ड नया जैसा है। स्विच और एलईडी अभी तक एक भी खराब नहीं हुआ। कीबोर्ड की ग्रिप अभी भी मस्त क्वालिटी है और इसकी स्टैंड वो भी ठीक ठाक है। हालांकि इसके स्टैंड ज्यादा यूज नहीं करता, लेकिन अच्छे क्वालिटी का है। कीबोर्ड्स की वाइट ठीक है, लेकिन अभी तक 2 जगह पर स्क्रैच आए। तो अभी मैं आपको इस कीबोर्ड का साउंड सुनाता हूँ। आप सुन सकते हैं। पूरे 1 साल हो गया, अभी भी इसका साउंड क्वालिटी नया जैसा है। परफॉर्मेंस की बात करें तो टाइपिंग, एडिटिंग और गेमिंग में मुझे इस कीबोर्ड ने बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस दिया कि इसका रिस्पॉन्स टाइम काफी फास्ट है और मुझे कोई भी लेग या डिले फील नहीं हुआ। तो क्या एक कीबोर्ड मुझे आपको रिकमेंड करना चाहिए या नहीं? अगर आपका बजट 2000 है, अगर आप एक स्टाइलिश और फंक्शनेबल कीबोर्ड चाहिए तो आप डेफिनेटली इस कीबोर्ड ले सकते हैं, लेकिन रेगुलर आपको मेंटेनेंस जरूरी है। रेगुलर आपको साफ सुथरा करना ही पड़ेगा। इस कीबोर्ड को जब मैं परचेस किया था तब कुछ प्राइस था 1850 रुपए और अभी इस कीबोर्ड का प्राइस है शायद 1750 रुपए की आसपास। तो इस कीबोर्ड का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप डायरेक्टली वहां से एक बार आप चेक जरूर करना। अगर आपको इस कीबोर्ड का रिव्यू अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट्स में मुझे बताएं कि आपका फेवरेट कीबोर्ड कौन सा है। तो थैंक यू गाइस, आज के लिए बस इतना ही। मिलते कोई नेक्स्ट वीडियो में।